दोस्तों वैसे तो ये भाई साहब लकड़ी की मदद से कमाल कमाल की चीजों को बनाते रहते हैं, लेकिन आज इसके पड़ोस वाली आंटी ने चैलेंज कर दिया है तुम्हें लकड़ी की मदद से एक प्यारा सा चप्पल को बना दिया तो मैं समझ जाऊंगा कि आपके पास सच में टैलेंट है। तो क्या था ये बात सुनते ही ये भाई साहब गुस्से से लाल हो गया और बनाने लग गया लकड़ी से चप्पल। लेकिन दोस्तों क्या आप लोगों ने कभी लड़की से चप्पल को बनाते हुए देखा है? नहीं देखा है तो वीडियो के लास्ट में देखकर हैरान हो जाओगे। लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों माँ के लिए तो हर एक बंदा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेता है, लेकिन आज देखते हैं कि कौन कौन अपने प्यारे पापा के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब और एक फॉलो करता है, जो इतनी कड़ी धूप में मेहनत करके अपने बच्चों का पेट भरता है। और कमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिख देना। फाइनली दोस्तों इस भाई साहब ने बहुत ज्यादा मेहनत और लगन से आपने पास वाले आंटी के लिए कितने शानदार चप्पल को बना लिया है।